है, सन्नाटा है देखा। इसीलिए कहा ना कि आप आइए अंदर, वहाँ बैठिए, हम आपको पूरी चीज़ एकदम हमारे सामने कीजिए। वही तो, चलिए। ये टमाटर हमने छीला है, ठीक है। इसको आप यहाँ से पकड़ के प्रेस कीजिएगा जब, तो थोड़ा सा होगा, क्योंकि प्लास्टिक इसकी जो है नीचे आ गई थी, तो ऊपर की है, ठीक है। ये हो गया। अब आपने इसको पकड़ लिया। अब ये आपको नहीं लगेगा कि एक ऊपर एक चढ़ा हुआ है, नहीं लग रहा ना। भैया बनवाइए हम आते बाद, कितनी देर वेट करेंगे? वही कर लीजिए। ठीक है, ये हमने इससे पकड़ दबाया हुआ है। हाँ। इसको हमने नीचे दबा दिया, ऑरेंज वाइट ऑरेंज ग्रीन, ठीक है। फिर ब्लू वाइट, ब्लू, ब्लू वाइट नहीं, ब्लू, फिर ब्लू, फिर ब्लू वाइट। ब्लू वाइट, फिर ग्रीन। ये कर लिया, तो इसे पकड़ के इसे कैसे इस तरफ से ये सीधा हो गया। ठीक है। अब ये हो गया ब्राउन वाइट, ये हो गया। हमने छोड़ा, हमने तार छोड़ा नहीं, ये हमने बराबर, ये पकड़ा, ये पकड़े हैं आप, ये लेके आपने तो हमने इसको नहीं छोड़ा ना, नहीं छोड़े हैं। अब ये बराबर हो गया। हाँ, ये ऐसे करके एक तो बार बार ही निकल गया। चमकता वाला ऊपर रहेगा। देख लो। चमक है। ये हो गया, ये गया। थोड़ा सा पहले फंसेगा, जब फंसेगा तो आप इसको देखिए क्यों फंस रहा है। ये आया ना, गया। आप इसको स्पिंच मत करिएगा, हम लोग करेंगे अपने अब आप से। कीजिए फिर, जाओ, ये लीजिए, लो करो। अभी अभी पंच कीजिए, करो, नहीं तभी कर तो होगी ना पाओगे। कंप्लीट। जिसको करना होगा यहाँ से काट लेगा, और क्या। पकड़ो, हाथ मोबाइल पकड़ो, मोबाइल। पहले देखिए कहाँ बैठा रहे हैं। ये ये है, ये इस तरह पकड़ लिया, ये सीधा की, इसके अंदर ऐसे डाल दी, ये हो गया। हाँ, आ गया। अब स्पिंच करेंगे। अब इसको, हाँ ये होगी। मरकरी वाली अपने यहाँ से जल हो गई। नंबर 2 में चला के। अच्छा। भैया नमस्ते, हैप्पी दिवाली। ठीक है, बहुत बढ़िया भाई। अभी ये नया